गाइस हम दोबारा आ गए हैं खेलने मूवर क्राफ्ट टेक डाउन। और जब हम खेलते हैं ना इसको तो हम कैसे एनर्जी के लिए निकलते हैं ना कोई नहीं बता सकता। तो फिर आज हमने भी हमने पिछली बार जो खोली थी ना क्रिएटर जैसे कार्ड होते हैं और मोबाइल में क्रिएटर होते हैं ऐसे कार्ड खोलेंगे उनमें से ना मेरे को ये कार्ड मिला है। तो ना मेरा आपको बताता हूँ तो अपने पैसे पूरे करने हैं तो फिर ना अगर मैं मैगनेट यूज करूँगा मेरे को पैसे मिलते जाएंगे और मैं आगे खेल पाऊंगा। तो फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। ये मेरी गाड़ी मैंने अपने ज़्यादा पैसे नहीं लगाए, मैं ले सकता हूँ 300 रुपये मुझे 300 रुपये खर्च करके उसका बदले 450 वाले होंगे तो उसके लिए हमने पैसे जमा कर रहे हैं। पैसे जमा करते हैं। मैंने इससे पहले वीडियो भी डाली थी ना कि उड़ते कैसे इसमें। आज हम देखते हैं वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाएंगे नहीं बनाएंगे। वर्ल्ड रिकॉर्ड तो आज नहीं बनाएंगे। बचना है बस इनके टुकड़ों से गाड़ी दूर चलो मुझे। ये लाल रंग के ट्रैक है ना वो मैं तुझे नहीं लगता। अच्छा मार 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 जल्दी मार दिक्कत की बात नहीं। ये तो बहुत बच गया और मुझे दोबारा मिल गया है। अच्छा पीछे से बाहर कर दिया मुझे यार। एक भी बड़ी गंदी डैमेज हो गई। अभी भागते रहे जब बॉस तक पहुंचना है। बॉस जगह तक 1 मिनट रह गया जल्दी जगह तो आ गया बॉस 1 मिनट 22 सेकंड। बॉस से पैसे सीधा अपने की बात कर रहा तो गाइस मैं भूल गया हमारे पास और भी वेपन्स थे। तो पहले बॉस को मारते हैं उसके बाद वेपन्स लगाएंगे। जैसे मैगनेट खत्म हो गया तो हम मर जाएंगे इसलिए उससे वैसे बोलो से सीधा हमको मारता है। अब तो मैं अच्छा भी हमें यहाँ क्या करने हैं? हम यहाँ बेइज्जती कराने आए हैं। ये तो है मेरे पे बहुत सारे बैठ जा और भी है क्या ये लोग ठीक है। अपग्रेड दो तुम
इसका भी है, इसका भी कोई है क्या रंग वाला? इसका भी है कोई रंग वाला। अरे रुक तो यार, देखो इसका रंग है, इसका रंग है, इसका रंग है क्या? अरे हाँ बे, चलो लाल करते हैं। चल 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 चल, देरी मत करो, देखना क्या भाई, हमने गाड़ी को बताना क्या बात है। अभी हमारी इतनी गाड़ी तो लगाई बन चुकी है ना, आगे आगे बताना पड़ता है। जैसी कार चले ना, अच्छी ऐसी चीजें मिली, जैसे ऐसा लग रहा है हमारी जिंदगी खराब हो गई। थोड़ा है क्या बहुत नीचे चलो 38 सेकंड और है, इससे पहले कि हमारे 2 सेकंड कंप्लीट हो जाएंगे। अरे भैया मेरा मुंह से निकल गया, क्या बताओ, छोड़ दे रे।
पाउडर सा लगा देते हैं हाथ में। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, 11 मिनट की। तो अभी हम इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। और बस घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, लॉकडाउन चल रहा है, पालन करो, अपने आप को भी सुरक्षित रखो, दूसरों को भी हाथ देते रहो टाइम पे।